ହ୍ୟାଲୋ, ଆମେ ଆ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଯାହା ଘାତରାଶି ବିଷୟରେ ପଢ଼ିଥିଲେ ସେଇଠୁ ଆମେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବା। ତ ଆମେ ଆର ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଆମେ ସବୁ ବିଭିନ୍ନ ସାଧାରଣ ସୂତ୍ରମାନେ ସବୁ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଯାହାକି ଆଧାର ସମାନରେ ସମାନରେ ଘାତ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଥିଲେ ତାକୁ କେମିତି ଲେଖିବା, ଯେଉଁଟାକି ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ଟୁ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ପି, ଏମିତି ରହିଥିଲେ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ପି ଲେଖିପାରିବା। ସମାନ ଆଧାର ବିଶିଷ୍ଟ ଘାତ ରାଶିର ଭାଗଫଳ କେମିତି ହେବ, ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ହେଲେ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ହୁଏ। ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ମାଇନସ୍ ଏନ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାନ୍ ବାଇ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍। ସେହିପରି ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ହେଲେ ହୋଲ୍ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ହେଲେ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏନ୍ ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ହେଲେ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏନ୍ ପ୍ରଥମେ ବାହାର କରିବା, ତାପରେ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଟୁ ଏନ୍ର ମାନ ବାହାର କରାଯାଏ। ଏହିପରି ସମାନ ଘାତ ଥିଲେ କେମିତି ହୁଏ, ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଇଣ୍ଟୁ ବି ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଥିଲେ ଏ ବି ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଲେଖୁ, ଏବଂ ସେହିପରି ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ବି ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍ ରହିଲେ ଏ ଟୁ ବାଇ ବିର ହୋଲ୍ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଏମ୍। ତ ଏଇ ସାଧାରଣ ସୂତ୍ର ୟୁ ଆମେ ସବୁ ଶିଖିଥିଲେ। ତ ଆଜି ପଢ଼ିବା ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଘାତ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହୁଏ, ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ତା ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା। ମନେକର ଆମେ ଦୁଇର ଘାତାଙ୍କ ମନେକର ଆମେ ନେଲେ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ, ଆ ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଆମେ ଏଇ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ଥିଲାବେଳେ ଆମେ ସାଧାରଣ ରୂପେ ଲେଖିପାରୁ କେଉଁ ଟୁର ରୁଟ୍ ବା ସ୍କୋୟାର ରୁଟ୍ ବା ବର୍ଗମୂଳ, କେଉଁ ବର୍ଗମୂଳ ଏଇ ଜିନିଷଟାକୁ ଆମେ କହୁ ବର୍ଗମୂଳ, ବର୍ଗମୂଳ ଯାହାକି ଯେତେବେଳେ ଆମର ଘାତ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ଥିଲା। ସେହିପରି ମନେକର ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ରହିଲା, ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା, ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ରୁଟ୍ ରୁଟ୍ ଥ୍ରୀ, ମାନେ ଆକୁ କ'ଣ କୁହ ଆମେ, ଘନମୂଳ, ଦୁଇର ଘନମୂଳ। ଯେତେବେଳେ ଆମର ପାୱାର ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ଥାଏ, ତ ଆମେ ଆମେ ଗୋଟେ ସାଧାରଣ ନାଁ ଦେଇଥାଉ ବର୍ଗମୂଳ ଘନମୂଳ। ଆମେ ଜାଣିଛେ ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ସ୍କୋୟାର ମନେକର ଆ ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଏଇଟାକୁ ଆମେ ବର୍ଗ, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ରୁ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ହେଇଯାଏ ତାକୁ ଆମେ କହୁ ବର୍ଗମୂଳ, ଆକୁ ଆମେ କହୁ ଏର ବର୍ଗ, ଏର ବର୍ଗ। ଏପରି ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଥ୍ରୀ ଥିଲେ କ'ଣ ହେବ, ଏର ଘନ କହୁ, ତ ଆକୁ ଆମେ କହିଲେ ଘନମୂଳ ରୁଟ୍। ତାପରେ ଆକୁ ସାଧାରଣ ରୂପରେ ଆମେ ଲେଖିବା, ମନେକର ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ପି ବାଇ କ୍ୟୁ ରହିଲା, ତ ଏଇଟା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା, ଆ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ପି ରୁଟ୍ କ୍ୟୁ, ମାନେ କ୍ୟୁ ତମ ଘନମୂଳ, ଏ ଟୁ ଦି ପାୱାର ପିର କ୍ୟୁ ତମ ଘନମୂଳ। ତ ଆମେ ଆକୁ ଟିକିଏ ଭଲରେ ବୁଝିବା ରୁଟ୍ ଟୁର ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ ଜାଣିଥିଲେ, ଦେଖ ଟୁର ରୁଟ୍ ଟୁ ଲେଖିଲେ ଆମେ ରୁଟ୍ ଟୁ, ଅର୍ଥ ହେଉଛି ରୁଟ୍ ଟୁ ଗୁଣନ ରୁଟ୍ ଟୁ ହେଲେ ଟୁ ହେବ। ସେହିପରି ମନେକର ଆମେ ଲେଖିଥିଲେ ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ବା ରୁଟ୍ ଥ୍ରୀ ଲେଖିଥିଲେ, ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଆକୁ ତିନି ଥର ଗୁଣିଲେ ଇଣ୍ଟୁ ହେବ ଦୁଇ। ଆମେ ଜାଣିଛେ ଆକୁ ଆମେ ଯେଉଁ ରୁଲ୍ ଅଛି ଆମର ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଏଇଟା ସବୁ ଆଡ୍ ହେଇଯିବ ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ ୱାନ୍ ବାଇ ଥ୍ରୀ, ତାହେଲେ ୱାନ୍ ହେବ ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ୱାନ୍। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଲେ ରୁଟ୍ ଟୁ ଦି ପାୱାର ବର୍ଗମୂଳ ଏବଂ ଘନମୂଳ ଆକୁ କହିଲେ। ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା, ଆମେ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା, ମନେକର କହିଲେ ବତିଶ ବାଏ ଟୁ ଫର୍ଟି ଥ୍ରୀ, ତ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଟୁ ବାଇ ଫାଇଭ ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା, ତା ଅର୍ଥ କ'ଣ ହେଲା, ଥ୍ରୀ ବତିଶକୁ ଆମେ କେମିତି ଲେଖିପାରିବା ଘାତ ରାଶିରେ, ଟୁ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଫାଇଭ ଜାଣିଛ, ଆଉ ଟୁ ଫର୍ଟି ଥ୍ରୀକୁ ଥ୍ରୀ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଫାଇଭ ପାଇଁ ଲେଖିପାରିବ, ତା ଅର୍ଥ ହେଲା ଟୁ ଦି ପାୱାର ଫାଇଭ। ତା ଆମେ ଜାଣିଲେ ଏଇଠି ଘାତ ସମାନ, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେଲା, ଟୁ ବାଇ ଥ୍ରୀ ଟୁ ଦି ପାୱାର ଫାଇଭ ଇଣ୍ଟୁ ସରି
टू दि पावर टू बै फाइव यहाँ भी जानी रूल आम आग क्लास पढ़ी थे टू बै थ्री टू दि पावर फाइव इंटू टू बै फाइव तो ये कैनसल हो गला तो ये कौन है टू बै थ्री टू दि पावर टू तो यहीपर आम जो परिमेय घात थी समाधान आ गोटे एग्जांपल नवा ये तर बार रूट तेल कौन है अर्थ हो बार टू दि पावर वन बै टू तो बार को आम कहते लिखिपर दुई गुणन दुई गुणन तीन आम छोट संख्या बोले लिखिपर ना जान लीजिए दुई सो बार दुई तीन छ तो लिखले एमती टू स्क्वायर इंटू थ्री रन बै टू तो यहाँ टू कौन है टू टू दि पावर टू इंटू वन बै टू इंटू थ्री टू दि पावर वन बै टू तो ये कौन है टू इंटू रुट थ्री टू रुट थ्री आम ये कि अनुसिधान बा नोट करवा मन कर फोर टू दि पावर वन बै टू अच्छी फोर रुट अच्छी कौन है तो यहाँ लिखिपर टू टू स्क्वायर रुट टू मान टू देख ये माइनस टू टू दि पावर टू भी लिखिपर कहीं माइनस टू टू स्क्वायर हो टूर स्क्वायर सामान यहाँ जुग्म संख्या तो आपको आम लिखिपर माइनस टू भी हम तेल कौटा आंसर ठीक तेल आम जान लें दीटा को ठीक प्लस और माइनस टू तो आपको आम कह पॉजिटिव रूट व धनात्मक वर्गमूल यहाँ कह नेगेटिव रूट तो आम मनकर आमको दि जा फोर रूट तो एमती लिखा आम खाली प्लस टू नौ किंतु आम कहले फोर रर्गमूल लिखा है मूल लिखा ये नौ प्लस और माइनस टू यहाँ गोटे साधारण पद्धति लिखार यहाँ मन रखा जो टी अर्थ हो फोर वर्गमूल मैंने यदि ये थी एक्स स्क्वायर इक्वल टू फोर है एक्स इक्वल टू के प्लस और माइनस टू किंतु खाली रुट फोर देते खाली प्लस टू देखा जाए तो ये आम किसी एग्जांपल नहीं कि देखा गोटे ऋणात्मक संख्यार वर्गमूल और घनमूल मन कर देख मैंने एटा हूँ नेगेटिव मन कर एग्जांपल ले माइनस फोर वर्गमूल केते हम फर्स्ट ले अर्थ हो माइनस वन इंटू टू टू दि पावर टू वर्गमूल कौन है माइनस वन रुट इंटु टू टू दि पावर स्क्वायर बाय वन बाय टू तो ये कौन है माइनस वन रुट ओवर इंटू टू तो यही जिनसटा को आम हायर स्टडी में पढ़ा यहाँ गोटे कम्प्लेक्स नंबर एबे एटा आलोचना करिबा नै परे आलोचना करिबा आपको एमती लिखा जाए टू टू दि पावर आई एथिपे आम व्यस्त हवा दरकार ना यहाँ आम पर हायर स्टडी में पढ़ा से माइनस एट घनमूल देख ये वर्गमूल घनमूल ने कौन अर्थ है माइनस वन इंटू टू टू दि पावर थ्री घनमूल ने तर ये कौन है माइनस वन देख माइनस वन को माइनस वन टू दि पावर थ्री लिखिपर कितु ये आम लिखिपारे टू माइनस वन टू दि पावर टू कि जोटा कि वन हो आम लिखिपर माइनस वन टू दि पावर थ्री जहाँकि माइनस वन इंटू टू टू दि पावर थ्री क्यूब रूट तेल के माइनस वन इंटू टू टू दि पावर थ्री इंटू वन बै थ्री जोटा कि माइनस वन इंटू टू है जोटा कि माइनस टू है देख कि घनमूल बेले माइनस आसू ये इमाजिनरी समय तो ये जान लें आम ऋणात्मक संख्यार वर्गमूल सब इमाजिनरी नंबर हुए किंतु घनमूल नेगेटिव नंबर गोटे पूर्ण संख्यार आसे आम गोटे एग्जांपल नवा गोटे एग्जांपल नहीं गोटे देखा गोटे छोट एग्जांपल नवा ए टू दि पावर फोर
इंटु बी टू दि पावर माइनस फोर बै थ्री इंटु सी टू दि पावर माइनस फाइव बै सिक्स रूट ओवरटा के अर्थ आम जाचे आगु ए टू दि पावर फोर इंटु बी टू दि पावर माइनस फोर बै थ्री इंटु सी टू दि पावर माइनस फाइव बै सिक्स टू दि पावर के वन बै टू ताक करदे वन बै टू सब जाचे ये रूलटा ए टू दि पावर एम इंटु ए इंटु बी इंटु सी टू दि पावर एम हेले के टू दि पावर एम इंटु बी टू दि पावर एम इंटु सी टू दि पावर एम तो ये लिखले ए टू दि पावर फोर टू दि पावर वन बै टू इंटु बी टू दि पावर माइनस फोर बै थ्री टू दि पावर वन बै टू इंटु सी टू दि पावर माइनस फाइव बै सिक्स टू दि पावर वन बै टू तो ये के टू दि पावर फोर इंटु वन बै टू टू इंटु बी टू दि पावर माइनस फोर बै थ्री इंटु वन बै टू के माइनस टू बै थ्री इंटु सी टू दि पावर के माइनस फाइव बै छुण बार तो एमती आम लिखे लिखिपर तो वर्गमूल एमती निर्णय कले एक आम मन गोटे दशमिक संख्यार वर्गमूल निर्णय करवा दशमिक संख्यार वर्गमूल तो यहाँ कौन है गोटे एग्जांपल ना रूट ओवर ऑफ 0.0567 तो कमी करवा यहाँ तो यहाँ कमी तो लिख पार 567 बाय 10 टू दि पावर चार्टा शून लिखिपर रूट ओवर ताले 567 बाय 10 टू दि पावर फोर रूट ओवर 567 कमी लिखिपर आम वर्गमूल निर्णय कर 567 कमी निर्णय करवा आम तो फाइव घात रूप से लिखा 567 को घात रूप से लिखा यहाँ क्या द्वारा विभाज्य तीन देख छः पाँच एगार सात षोह अठर तीन द्वारा विभाज्य तीन के तीन एट नाइन 189 एंड पुणी तीन द्वारा हम यहाँ भी ना थी अगेन थ्री ताको पुणी कहीं लिख कर थ्री टू वन थ्री इंटू सेवेन ताको कमी लिख पार थ्री टू दि पावर फोर इंटु सेवेन फाइव टेन टू दि पावर फोर रूट ओवर माने कौन वन बै टू तर थ्री टू पावर फोर इंटु वन बै टू हेल्ले टू हो इंटु रुट सेवेन कौन गोटे संख्या अच्छे टेन टू दि पावर फोर रुट के हम टेन टू दि पावर टू तो यू जान लें एमती रहा यह रूप से आम कर वर्गमूल निर्णय कले यहाँ जो है नाइन रुट सेवेन बाय हंड्रेड देख ये ये रूट सेवेनटा आम बाहर कर पारे मन आपको दशमिक रूप से आम लिखबार अच्छे दशमिक रूप से तो दशमिक रूप से आम कमी लिखा तो ये आम रूट सेवेन को दशमिक रूप से प्रकाश करवा कष्ट से देख यो जिनस पूर्ण वर्गमूल नुहे आम आसन्न वर्गमूल बहुत क्लोज भैल्यू आम निर्णय करें गोटे प्रणाली अच्छी कहुए भाग क्रिया मध्यम वर्गमूल भाग क्रिया मध्यम वर्गमूल तो यही रूटा को आम गोटे एग्जांपल नहीं कि देख मनकर आम ने वन टू थ्री फोर फाइव गोटे नंबर ने मन इच्छा नंबर नहीं गले आम ताको वर्गमूल निर्णय कर यहाँ देख आम गोटे पूरे पूर्ण वर्गमूल नुहे तो आम कमी करवा आ रूल हूँ देख तुम डाहाण बाड़ू दी दीटा नंबर एमती गार पक बार नहीं जाओ वन ना तो जीरो लिखिद ये तो आपको केमी कर वर्गमूल देख यही जिनसटा प्रथम कहार वर्ग हम
यदि वर्ग न हो छोट वर्ग मन हो मनकर एटी वन अच्छी मनकर वन वर्ग हूँ वन वन इंटू वन हूँ वन होते वन ये यहीटा छाड़द प्रथम दी दीटा कर तो ये जीरो होगा एवं द्वितीय भाग नहीं ट्वेंटी थ्री आसगला वन वन देख ये प्लस देली ये नेगेट या आड करदे के टू है देख यमती कर आम देखिले संख्या गोटे पूर्ण वर्ग संख्या नुहे पूर्ण वर्गमूल संख्या नुहे से आपको दशमिक रूप से प्रकाश करवाई एक मेथड अच्छी आमर या भागक्रिया मध्यम सरल करा जाए आम उत्साहित स्टूडेंट मान को निजे पढ़ी पारे तो आज आम कौन कौन पढ़ले आम जो घात परिमेय संख्या थाए तो से विषय आम पढ़ले आज जोटा कि वर्गमूल घनमूल जोटा कि वन बै टू वन बै थ्री थी यहाँ केमी सल्व कराए आम शिखिले आउ गोटे जिनस शिखिले जोटा कि रुट फोर जी लिखाही थोड़ा ता खाली पजिट रुट लिखा जाए जी गोटे संख्यार एमती चिन्ह दिया था पजिट कि लिखाही थी वर्गमूल निर्णय कर प्लस और माइनस हुए एवं किपरी वर्गमूल घनमूल निर्णय कराए शिखिले।